इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे आईफोन में कभी कभी ऐसा होता है कि कोई वीडियो होती है, उसकी आवाज़ नहीं आ पाती है, तो हमें क्या करना चाहिए। ठीक है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को बंद करके खोल लेना है। चाहे आप यहाँ पर रीसेट रीस्टार्ट रहता है वो कर सकते हैं अपने आईफोन को, और चाहे तो बंद करके ऑफ़ कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एक चीज़ आपको ज़रूर करनी पड़ेगी, फ़ोन को बंद करके ज़रूर खोलना पड़ेगा। उसके बाद आप चेक कर लीजिएगा कि जब अपने आईफोन में आप किसी वीडियो को प्ले करते हैं तो म्यूट ही होती है वो, तो उसको अनम्यूट पर से अनम्यूट कर लीजिएगा। सबसे पहले ये देख लीजिएगा कि म्यूट तो नहीं है आपकी वीडियो। उसके बाद अगर कोई आपके फ़ोन में ब्लूटूथ ऑन हो तो उस ब्लूटूथ को यहाँ से ऑफ़ कर लीजिएगा। ऐसा करिएगा कि ब्लूटूथ को ही आप टर्न ऑफ कर लीजिएगा। ठीक है, ये भी ज़रूरी है। उसके बाद आपको क्या करना है कि अगर आप वीडियो बनाते हैं तो आप ये ध्यान रखिएगा कि स्क्रीन टाइम पर जब जाएंगे अपने आईफोन में और कंटेंट प्राइवेसी रिस्ट्रिक्शंस पर जाएंगे तो ये इनेबल ना हो, और अगर इनेबल भी हो तो यहाँ पर जो है माइक्रोफोन जो है यहाँ पर डी अलाउ नहीं रहना चाहिए, अलाउ ही रहना चाहिए, क्योंकि जब हम इसको स्टार्ट करते हैं यहाँ से तो हमारे यहाँ पर ये वाला ऑप्शन इनेबल हो जाता है माइक्रोफोन का। अगर ये बंद होगा तो यहाँ पर जो वीडियो बनेगी भी तो वो भी म्यूट रहेगी। और सबसे लास्ट में आप एक सेटिंग्स करिएगा कि अगर आपका फिर भी ठीक नहीं हो पाता है ये सब चीज़, तो फिर आप यहाँ पर जर्नल में जाइएगा और रीसेट आईफोन पर जाइएगा और यहाँ से रीसेट ऑल सेटिंग्स कर लीजिएगा, तो फिर भी आपकी सोल्यूशन हो सकता है। ठीक है, इन चीज़ों का आपको चेक करना है, फिर आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।